रिकॉर्ड 7 दफ़ा होगी 7। अस्सलाम वालेकुम पब्लिक, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग हैरियत से होंगे। आज का बहुत ज़्यादा यूनिक चैलेंज है। चैलेंज ये है कि ये आ गई हैं 2 आरसी कार्स। मैं 5 दफ़ा अगर मैंने बोतल फ्लिप की, मैंने 5 दफ़ा, तो मुझे ये वाली गाड़ी मिलेगी। अगर मैंने 10 दफ़ा की तो मुझे ये वाली गाड़ी मिलेगी। अब इसमें इंटरेस्टिंग बात ये है कि मैंने 5 मिनट में करना है। 5 मिनट में जितनी दफ़ा होगी। पिछली दफ़ा भी आपने वीडियो देखी होगी, 5 मिनट में 4 दफ़ा हुई थी बॉटल फ्लिप। इस दफ़ा देखते हैं कि कितनी दफ़ा हो। चलिए जी, वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक और इंटरेस्टिंग चीज़ दे आया हूँ। अगर मेरे से 10 दफ़ा बॉटल फ्लिप ना हुई, 5 दफ़ा ना हुई, तो फिर सज़ा तो बनती है ना भाई। इतना नल्ला मैं 5 दफ़ा भी नहीं होगी बॉटल फ्लिप। इसीलिए स्नो स्प्रे करूँगा खुद पे अगर 5 दफ़ा भी ना हुई बॉटल फ्लिप। तो चलिए जी, शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अल्लाह पाक। तो टाइम भी देख लो, 5 मिनट में करना है। चलो जी भाई, हो जाए तेरी मेहरबानी। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। ओ शिट मैन, बिस्मिल्लाह। ओ यार, नीचे ना गिरी, तेरी मेहरबानी। ओ ओ भाई, यार गुड्डू हो गया जी। एक दफ़ा हो गई। इस दफ़ा लगता है पानी सही डाला बॉटल में। एक दफ़ा मुझे क्यों लग रहा है इस दफ़ा हो जाएगी। एक दफ़ा के बाद ओ यार, एक दफ़ा ही होकर रुक गई है। भाई मैं इतना ऊपर क्यों काट रहा हूँ। वो गाइस बस थोड़ी सी लगी है, टच हुई है, बाकी हो तो गई है ना। फिर 2 दफ़ा बस थोड़ी सी टच हुई है। आप लोग समझे कि शायद मैंने खुद किया, नहीं, बस थोड़ी सी टच हुई है, लेकिन हो गई है। 2 दफ़ा होगी। ओए, ये किधर चली गई है। उठा के ले आए हूँ जी, चलते हैं अब फिर। ये भी कह रही है शायद मुझे फ्लिप करो। ओए हो जा, तेरी मेहरबानी। तू भी पाकिस्तान के हालात की तरह सीधी नहीं हो रही। 3 दफ़ा, ओ गाइस 3 दफ़ा होगी। 3 दफ़ा के बाद अब देखते हैं जी। 3 दफ़ा होगी गाइस, मुझे लग रहा है 5 दफ़ा इंशाल्लाह हो जाएगी। गाइस 2 मिनट में 3 दफ़ा करने के बाद कैमरे को लग गई नज़र। कैमरा कहता है कि भाई तूने क्यों किया, तेरे से बोतल फ्लिप क्यों हुई। कैमरा ही बंद हो गया था। अब दोबारा कर शुरू करता है। 2 मिनट में 3 दफ़ा बोतल फ्लिप हुई थी। हो जा, तो सबको नज़र लगी जा रही है, बोतल तो सीधी हो जाई अब फिर। अब भला हो ही ना। चलो जी, फिर 3 दफ़ा हो गए 2 मिनट में। 2 मिनट में अभी 3 मिनट पड़े हैं। ओह भाई, 4 दफ़ा कसम से ना कोई पब्लिक। 2.5 मिनट में 4 दफ़ा बॉटल फ्लिप होने के बाद दोबारा कैमरा बंद हो गया था। यार मैं क्या करूँ, गर्मी बहुत ज़्यादा है। 44 सेंटीग्रेड है इस टाइम, टेम्परेचर 44 है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी ज़्यादा गर्मी है। चलिए जी, शुरू करते हैं। आगे अब एनर्जी ख़त्म हो गई है यार, इतनी दफ़ा वीडियो बंद हो गया। शुरू करते हैं जी आप फिर। बिस्मिल्लाह। 4 दफ़ा हो गई है 2.5 मिनट में। भाई ये तो मेरा रिकॉर्ड है, 2.5 मिनट में। 2.5 मिनट में 4 दफ़ा, नहीं तो 10 मिनट में भी नहीं 4 दफ़ा होता मेरे से। देखते हैं जी क्या होता है जी। ओए, वो गिरी ना भाई, एक दफ़ा और हो जा, गाड़ी किस्मत में आ जाएगी। आज पानी मुझे लगता है मैंने सही से डाला। पानी आगे कम डालता था, मुझे ऐसा लग रहा है, इसीलिए हुआ। इसीलिए हो रहा भाई, हो जाई। भाई 5 दफ़ा, अल्हम्दुलिल्लाह 5 दफ़ा हो गया जी गाइस। ये तो मेरी किस्मत में आ गई। अब देखते हैं ये आती है फरारी या नहीं, 10 दफ़ा होता है कि नहीं। चलिए जी शुरू। मुझे लग रहा है इंशाल्लाह हो जाएगा 5। ओए हो जा, तेरी मेहरबानी। तकरीबन गाइस 3 मिनट से ऊपर हो गए। ओए हो जाई, ओए तेरी मेहरबानी, ओए हो जाई। नहीं यार, ये क्या हो रहा है भाई। अब हो जा, तेरी मेहरबानी, हो जाई। 10 दफ़ा हो जा, फरारी में बैठ के घुमाऊंगा तुझे। मेरे 1.5 मिनट रह गया गाइस। ओ 6 दफ़ा होगी, 6 दफ़ा होगी, 6 दफ़ा होगी, 6 दफ़ा होगी गाइस। अगर मैंने 10 दफ़ा कर लिया, मेरा तो रिकॉर्ड बन जाएगा भाई, वर्ल्ड रिकॉर्ड। 7 दफ़ा होगी, 7 दफ़ा होगी, वर्ल्ड रिकॉर्ड बन जाएगा गाइस मेरा तो। ओए हो जा, हो जा यार। ओए
ओ ओ भाई 8 दफा 8 दफा 8 दफा 8 दफा हो गई गाइस, 8 दफा हो गई। ओ 9 दफा गाइस, 9 दफा कसम से वल्लाह मुझे नहीं पता लग रहा किसी। ओ 10 दफा अल्हम्दुलिल्लाह गाइस। आप लोग सोच रहे होंगे 10 दफा हो रहे इतना खुश क्यों हो रहा है, मेरी पुरानी वीडियो जाके देखे, उसमें से 2 दफा भी नहीं होता। अल्हम्दुलिल्लाह 10 दफा हो गया और ये अपनी किस्मत में आ गई है जी। अब इसे अनबॉक्सिंग करते हैं, अगर कैमरा बंद ना हो तो। चले जिसे अनबॉक्सिंग करते हैं। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। ये है जी हमारी गाड़ी रानी, इसे नीचे से उतारना पड़ेगा। ओए उतर जाओ भाई, ये तो बोतल फ्लिप से ज्यादा टाइम ले रही है। तो बोतल फ्लिप भी अल्हम्दुलिल्लाह सही से कर ली थी। ओए उतर जाओ, ओए उतर जा, आजा। गाइस आप लोगों को दिखाते हैं जी अपनी लैम्बो। ये चेक करें गाइस, लैम्बो। वो लैम्बो नहीं पुरानी गाइस, खुशी में नाम भी नहीं सही से ले रहा पब्लिक। चेक करें। अगर आप इस तरह के मज़े मज़े के चैलेंज देखना चाहते हैं तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, अपने फ्रेंड्स को शेयर करें। बाकी अल्लाह।